नमस्कार, मैं सनी रसोई से नरेंद्र कौर बोल रही हूँ। आप सबका स्वागत है। आज आपको मैं चटपटी मैकरोनी बनाना सिखा रही हूँ। ये मैंने मीडियम साइज़ का बाउल लिया है, इसमें मैंने मैकरोनी डाली है। अभी इसको मैं उबालूँगी। और ये मैंने मैकरोनी ली है मीडियम बाउल, और एक शिमला मिर्च ली है बड़ी, ये मैंने काट ली छोटी छोटी, और एक बड़ा प्याज लिया है, इसको भी छोटे छोटे काट लिया है। और ये मैंने बंद गोभी ली है, इसको मूली की तरह कर लिया है, इसके साथ मूली की तरह किया है। और ये नमक लिया है डालने के लिए, और धनिया लिया, गरम मसाला लिया है 1 चम्मच, और थोड़ी सी लाल मिर्च ली है, आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। थोड़ी सी हल्दी ली है, और धनिया लिया है डालने के लिए, और ये लिया है रिफाइंड, जो ये सब्जी सारी रेसिपी है इसको फ्राई करने के लिए। और अब मैं बाउल में पानी डालूंगी और मैकरोनी को उबलने के लिए रख दूंगी। अब मैंने गैस ऑन किया है और मैकरोनी डाल दी है मैंने। और अब इसमें पानी डालूंगी मैं। दो कटोरी पानी डाल दिया मैंने। जब तक ये उबलेगी तब तक हम मैकरोनी का मसाला तैयार करेंगे। अब मैं गैस ऑन कर रही हूँ और कढ़ाई में घी डाल रही हूँ मैं। अब मैं इसमें प्याज डालूंगी, शिमला मिर्च डालूंगी, बंद गोभी डालूंगी, इसको पूरी सब्जी की तरह नहीं बनाना है। अब इसको धीरे धीरे हिलाऊंगी थोड़ी देर के लिए। ये हमारा मसाला ज़्यादा हमने भूनना नहीं, इसको लाल नहीं करना है, बस हाफ फ्राई करना ही है। और अब मैं इसके अंदर हल्दी डाल रही हूँ। लाल मिर्च डाल रही हूँ, गरम मसाला डाल रही हूँ, धनिया डाल रही हूँ, और नमक डाल रही हूँ। गैस बिल्कुल कम कर दिया मैंने। अब देखिए हमारी मैकरोनी बिल्कुल उबल चुकी है। अब मैं गैस बंद कर रही हूँ, और ये देखिए बिल्कुल उबल चुकी है। और इसके ऊपर ढक्कन लगाऊंगी और इसका पानी निकाल दूंगी। ले इधर ले, इधर ले। ये मैकरोनी का मसाला मेरा जो है, सब्जियां डाली थी ये सब मेरी भुन चुकी हैं। अब मैं गैस बंद कर रही हूँ और मैकरोनी का पानी निकालने लगी हूँ। ये पानी मैंने अब मैकरोनी का निकाल दिया है। बिल्कुल
अब मैं ये मसाले में डालूंगी मैक्रोनी। अब धीरे धीरे इसको अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी। देखिए ये हमारी मैक्रोनी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब मैं गैस बंद करके और इसको कढ़ाई में से निकाल रही हूँ। देखिए ये मेरी मैक्रोनी मसालेदार सब्जियों के साथ बनाई हुई तैयार हो गई है। आपको अगर मेरी ये डिश पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं। धन्यवाद।